क्या आप खांसी से परेशान हैं? क्या आप चाहते हैं आपकी खांसी घर बैठे ठीक हो जाए? तो जानिए उसके लिए कुछ टिप्स। नंबर 1, अदरक को चबा के खाएं। अगर आप उसको चबा के नहीं खा सकते तो उसका रस निकाल के शहद में मिक्स करके एक बार दिन में जरूर लें। नंबर 2, गर्म पानी में नमक डाल के दिन में 2 बार गरारे करें। नंबर 3, मलट्ठी को चबाकर खाएं। अगर आप उसको चबाकर नहीं खा सकते तो चाय में उबाल कर पिए, बहुत जल्दी राहत मिलेगी। दी गई इन्फॉर्मेशन को इस्तेमाल करें, मिनटों में फर्क पड़ना शुरू हो जाएगा। थैंक यू।